Hello kids, welcome back to my YouTube channel. Today learn 10 construction vehicles name in English and Hindi. So let's start now. Look here kids. This is hydraulic breaker और इसे हिंदी में हाइड्रोलिक ब्रेकर बोलते हैं। ये देखो बच्चों, ये हाइड्रोलिक ब्रेकर। Look here kids. दिस इज ट्रक क्रेन और इसे हिंदी में ट्रक क्रेन बोलते हैं। ये देखो बच्चों, यह है ट्रक क्रेन। लुक हियर किड्स। दिस इज ड्रिलिंग मशीन और इसे हिंदी में ड्रिलिंग मशीन बोलते हैं। ये देखो बच्चों, यह है ड्रिलिंग मशीन। लुक हियर किड्स। दिस इज कॉम्पैक्टर और इसे हिंदी में कॉम्पैक्टर बोलते हैं। ये देखो बच्चों, यह है कॉम्पैक्टर। लुक हियर किड्स। दिस इज व्हील लोडर और इसे हिंदी में व्हील लोडर बोलते हैं। ये देखो बच्चों, यह है व्हील लोडर। लुक हियर किड्स। दिस इज असफाल्ट प्लांट और इसे हिंदी में डामर प्लांट बोलते हैं। ये देखो बच्चों, यह है डामर प्लांट। लुक हियर किड्स। दिस इज ड्रिलिंग एक्सकावेटर और इसे हिंदी में ड्रैगलाइन एक्सकावेटर बोलते हैं। लुक हियर किड्स। दिस इज ट्रेंचर और इसे हिंदी में ट्रेंचर बोलते हैं। ये देखो बच्चों, यह है ट्रेंचर। लुक हियर किड्स। दिस इज टावर क्रेन और इसे हिंदी में टावर क्रेन बोलते हैं। लुक हियर किड्स। दिस इज स्किड स्टील लोडर और इसे हिंदी में स्किड स्किल लोडर बोलते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस।